दो देसी चीज़ों को मिलाकर रोज एक चम्मच खाएंगे तो भूल जाएंगे क्या होती है ठंड। पूरे सीजन कंबल और रजाई को नहीं लगाएंगे हाथ। अदरक के सेवन के से दूसरे तरीके पसंद नहीं तो आप अदरक में घी, काली मिर्ची और मेवों को मिलाकर उसका हलवा बना सकते हैं। ये हलवा स्वाद में तो कमाल होता ही है, आपको अंदर से फिट रखता है। खास बातें, ठंड के मौसम में सर्दी, जुकाम और फ्लू की समस्या अक्सर बनी रहती है। इम्यूनिटी को मजबूत बनाने के लिए अदरक एक नेचुरल ऑप्शन है। रोजाना अदरक का सेवन आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने में मदद करता है। ठंड के मौसम में सर्दी, जुकाम और फ्लू की समस्या अक्सर बनी रहती है। ऐसे में इस मौसम में शरीर को अंदर से गर्म रखने और इम्यूनिटी को मजबूत बनाने के लिए अदरक एक नेचुरल ऑप्शन है। रोजाना अदरक का सेवन आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने में मदद करता है। कई लोग अदरक के रस को गर्म पानी, नींबू और शहद के साथ मिलाकर एक मिश्रण तैयार करते हैं जो इम्यूनिटी बढ़ाने में मदद करता है। लेकिन अगर आपको अदरक के सेवन के दूसरे तरीके पसंद नहीं तो आप अदरक में घी, काली मिर्ची और मेवों को मिलाकर उसका हलवा। दोस्तों, मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। बना सकते हैं जिससे इसका पोषण और भी बढ़ जाएगा और ये बच्चों को भी पसंद आएगा। ये हलवा आपको कॉमन फ्लू और इन्फेक्शन से लड़ने में मदद करता है। आइए अदरक और घी के इस हलवे को बनाने की रेसिपी जान लेते हैं। सामग्री: 150 ग्राम अदरक, 1.5 कप बादाम, 20 किशमिश, 1.5 कप अखरोट, 1 कप गुड़, 1.5 कप काजू, आधा चम्मच काली मिर्ची पाउडर, 2 बड़े चम्मच घी और अदरक का हलवा बनाने का तरीका। अदरक को छीलकर टुकड़ों में काट लीजिए और अच्छे से धो लीजिए। उन्हें एक ब्लेंडर में डालें और एक मोटा पेस्ट बनाने के लिए ब्लेंड करें। अब काजू, अखरोट और बादाम को ग्राइंडर में डालें, पीसकर मोटा मिश्रण बना लें। याद रखें कि आपको पाउडर नहीं बनाना है, बस उन्हें मोटे तौर पर कुचलकर छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ लें। अब एक पैन में घी गरम करें, अदरक का मिश्रण डालें और अच्छी तरह मिलाएं। लगभग 15 मिनट तक हिलाते रहें और भूनते रहें। अब गुड़ डालें और अच्छी तरह मिला लें। इसे पूरी तरह पिघलने दें और अब इसमें किशमिश के साथ कुचले हुए मेवे भी मिला दें। काली मिर्ची का पाउडर भी मिला दें। इस मिश्रण को आप 5 से 6 मिनट तक और पकाएं या जब तक ये हलवे की तरह गाढ़ा ना हो जाए। आप इसे हलवे को 3 से 4 दिन तक स्टोर कर सकते हैं। दोस्तों, वीडियो में दी जानकारी अगर आपको पसंद आए तो हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट कीजिए और हमारी इस वीडियो को अपनी फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। रखिए अपना और अपनों का ख्याल। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, अल्लाह हाफिज़, गुड बाय।